So a very good morning to all of you guys. Welcome back once again to the session of PIB 24/7. I am Manish Mishra, and as usually I will bring to you five important questions from the PIB in this session. So let's start karte hain with the session guys, but before we begin, do subscribe to our channel and press the bell icon, and for the quiz you can join our Telegram groups. Telegram group join kar sakte ho aap hamare quiz ke liye, daily quiz aati hai uske upar. And these are the topics guys for the day. So recently तीन बिल्स हैं जो कि इंट्रोड्यूस किए गए हैं इन द लोकसभा. आप सबको पता होगा दैट रिसेंटली काफी समय के बाद लोकसभा का और राज्यसभा दोनों का इनफैक्ट पार्लियामेंट का जो सेशन है वो कंडक्ट हुआ था. सो उसमें लोकसभा में तीन बिल्स को इंट्रोड्यूस किया गया है रिलेटेड टू द एग्रीकल्चरल सेक्टर. सो दीज आर द थ्री बिल्स, द फार्मर्स प्रोड्यूस ट्रेड एंड कॉमर्स प्रमोशन एंड फैसिलिटेशन बिल, द फार्मर्स एम्पावरमेंट एंड प्रोटेक्शन एग्रीमेंट ऑफ प्राइस अश्योरेंस एंड फार्म सर्विसेज बिल 2020, and the essential commodities amendment bill. So these are the three bills, and other than this we'll discuss the acquisition and cross servicing agreement of India with Japan, and then we will move on to the measures for boosting domestic defense manufacturing. Aap sabko yaad hoga that government ne negative list banayi thi of 101 items taki jo defense manufacturing hai usko domestically boost provide karai ja sake. To uske liye kya kya measures liye gaye hain ab tak by the government, that we will discuss. And finally, we'll discuss the steps that have been taken by the government for the revival of MSMEs. Okay, so these are the topic that we are going to discuss today. So do watch the complete session and spread the knowledge. So first of all, these are the two questions based on the three schemes. जो तीन schemes अभी introduce की गई हैं. Remember, these schemes are not passed. ये भी passed नहीं हुई है, केवल introduce हुई है. और इसके बारे में जो detail इसके जो detail provisions होंगे, that we will discuss later when this scheme will be implemented. Okay, so now in today's session we will discuss only the basic features, that what are the objectives of this scheme. Okay, so three bills related to agriculture, farmers income were introduced in the Lok Sabha, and it has been introduced to transform agriculture and increase the farmers income. Jo farmer ki income hai usko badhane ke liye, and you all remember, I hope aap sabko pata hoga ki 2022 tak hame farmer ki jo income hai usko double karna hai, and we also have a target of $60 billion of export, $60 billion of agricultural exports by the year 2022. So in sabhi targets ko achieve karne ke liye teen aur schemes ko launch kiya gaya hai in the farming sector and in the agricultural sector. And now let us first discuss about the very first scheme, which is the Farmers Produce Trade and Commerce Promotion and Facilitation Bill 2020. So guys, the name says it all. Sab kuch naam se pata chal raha hai hame kya hai. ट्रेड एंड कॉमर्स की बात हो रही है, इसका मतलब जो फार्मर्स के प्रोड्यूस हैं, फार्मर्स के जो गुड्स हैं उनके खरीदने बेचने की बात हो रही है इसमें. सो इट वाज इंट्रोड्यूस्ड बाय मिनिस्टर ऑफ एग्रीकल्चर एंड फार्मर्स वेलफेयर, हु इज मिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर, वी ऑल नो. एंड व्हाट विल इट डू आफ्टर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ दिस बिल, व्हेन दिस विल बिकम एन एक्ट, इट विल क्रिएट एन इकोसिस्टम वेयर द फार्मर्स एंड द ट्रेडर्स एंजॉय द फ्रीडम ऑफ चॉइस रिलेटिंग टू द सेल एंड परचेज ऑफ द फार्मर्स प्रोड्यूस. जो फार्मर्स की प्रोड्यूस है उसको खरीदने बेचने के को लेके जो चॉइस होगी उसका फ्रीडम दिया जाएगा टू ऑल द फार्मर्स एंड टू ऑल द ट्रेडर्स. फार्मर्स और ट्रेडर्स की मर्जी होगी, फार्मर्स और ट्रेडर्स को पूरी की पूरी फ्रीडम दी जाएगी कि वो कौन सा गुड खरीदे और कौन सा ना खरीदे. ओके, इट विल ऑल्सो प्रमोट एफिशियंट एंड बैरियर फ्री इंटर स्टेट एंड इंट्रा स्टेट ट्रेडिंग ऑफ फार्मर्स गुड. जो फार्मर्स के गुड्स है उनकी इंटर स्टेट और इंट्रा स्टेट ट्रेडिंग को फैसिलिटेट किया जाएगा, उसको और ज्यादा एफिशियंट बनाया जाएगा, और ताकि फार्मर्स को प्रॉपर प्राइसेस मिल सके अपने गुड्स की. एंड इट विल आल्सो प्रोवाइड फ्रेमवर्क फॉर द इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग इन फ्यूचर. जो फार्मर्स के प्रोड्यूसर्स हैं उनको इलेक्ट्रॉनिकली भी बेचा जा सकेगा आफ्टर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ दिस स्कीम. ओके, सो दिस इज गाइज इन ब्रीफ अबाउट दिस स्कीम. नाउ लेट्स मूव ऑन टू स्कीम नंबर टू, विच इज द फार्मर्स एम्पावरमेंट एंड प्रोटेक्शन अग्रीमेंट ऑफ प्राइस इंश्योरेंस एंड फार्म सर्विसेज बिल. सो अगेन द नेम सेज इट ऑल. स्कीम में क्या होगा, एक ऐसा फ्रेमवर्क बनाया जाएगा ऑन फार्मिंग एग्रीमेंट्स दैट विल प्रोटेक्ट एंड एम्पावर द फार्मर्स फॉर फार्म सर्विसेज एंड सेल ऑफ फ्यूचर फार्मिंग प्रोड्यूस एट अ म्यूचुअली एग्रीड प्राइस. पहले से एग्रीड प्राइस के ऊपर जो फार्म प्रोड्यूसेस है उनको बेचा जा सकेगा बाय द फार्मर्स. और ये जो चीज होगी, ये जो स्टेप है, दैट इट विल प्रोटेक्ट द फार्मर्स. अगर इन फ्यूचर मान लो कि उनके जो प्रोड्यूसेस हैं वो नहीं बिकते हैं ड्यू टू एनी रीजन, या फिर जब उनकी क्रॉप्स जो है पूरी मैच्योर होगी और उन्होंने काट के कहीं पे रखा, हार्वेस्ट करके कहीं पे रखा, वहां पे वो डैमेज हो गया. सो इन सभी लॉसेस से बचने के लिए, इन सभी लॉसेस से फार्मर्स को बचाने के लिए दिस स्कीम विल बी इंप्लीमेंटेड एंड इट हैज ऑलरेडी बीन इंट्रोड्यूस्ड इन द लोकसभा.
So what will it do? It will promote the sale of future farming produce at a mutually agreed remunerative price framework in a fair and transparent manner. And it was also introduced by the Minister of Agriculture and Farmers Welfare. Okay. And now the scheme number 3, which is the Essential Commodities Amendment Bill 2020. Now, अब यहाँ पे एक बात तो पक्की है कि यहाँ पे essential commodities की बात हो रही होगी. So guys, this scheme seeks to remove the commodities like cereals, pulses, oil seeds, edible oils, onion and potatoes from the list of essential commodities. The very important thing here कि ये जो कुछ commodities है जो कि बहुत important है, ये bill इन सभी commodities को list of essential commodities से निकाल देगा. तो इसका क्या बेनिफिट होगा? इसको क्यों निकाला जा रहा है? इसको इसलिए निकाला जा रहा है ताकि इट विल रिमूव द फियर्स ऑफ प्राइवेट इन्वेस्टर्स ऑफ एक्सेसिव रेगुलेटरी इंटरफेरेंस इन देयर बिजनेस ऑपरेशंस. जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं उनको रोल में लाने के लिए इन सभी कमोडिटीज को एसेंशियल कमोडिटीज के लिस्ट से बाहर कर दिया जाएगा. सो एसेंशियल कमोडिटीज के लिस्ट से बाहर करने से क्या होगा कि जो उनके ऊपर रेगुलेटरी इंटरफेरेंस है बाय द गवर्नमेंट वो कम हो जाएगा. जो उनकी प्राइसेस की डिटरमाइन का जो प्रोसेस होता है उसको थोड़ा सा ढीला किया जाएगा, लूज किया जाएगा. एंड दैट विल इंक्रीज द इन्वेस्टर्स ऑफ द इंक्रीज द इंटरेस्ट ऑफ द प्राइवेट इन्वेस्टर्स ताकि वो ज्यादा से ज्यादा इंडल्ज हो सके इन द एग्रीकल्चरल बिजनेस. ओके, सो दैट इज व्हाई दिस स्कीम विल एलिमिनेट दीज सम कमोडिटीज फ्रॉम द लिस्ट ऑफ एसेंशियल कमोडिटीज. एंड इट वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाय द मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर कंज्यूमर अफेयर्स फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन. एंड यू शुड नॉट रिमेंबर द नेम ऑफ द मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर कंज्यूमर अफेयर्स फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन. ओके, so these are the three schemes guys that was recently introduced in the Lok Sabha, and I hope aapko ye teenon schemes clear hai. And now let's move on to the question number 1 and 2. So what are these question? The Farmers Produce Trade and Commerce Promotion and Facilitation Bill, I hope the question is visible to all of you. It was introduced in the Lok Sabha. With respect to the bill, identify the correct statements. So it was introduced by Minister of Agriculture and Farmers Welfare. Yes, this is absolutely correct, because only there was one scheme, the scheme number 3, the Essential Commodities Amendment Bill, that was introduced by Minister of State for Consumer Affairs. Okay, and it will promote efficient and barrier-free interstate and intrastate trading. Yes, this is also correct. It will protect and empower farmers for farm services and sales of future farming produce at a mutually agreed remunerative price. No, this is the objective of scheme number 2, jo ki humne scheme number 2 padhi thi. So ye hamara statement kya hai? Incorrect hai, and we have to find the correct statement. So guys, therefore the correct answer should be what? Option B, only 1 and 2. And now question number 2, which is also about these three schemes. So the Essential Commodities Amendment Bill 2020 was introduced in the Lok Sabha. Identify the incorrect statement with respect to the bill. Hame incorrect statement is bar identify karna hai with respect to the bill, the Essential Commodities Amendment. So it was introduced by Minister of Agriculture and Farmers Welfare. No, it was introduced by Minister of State for Consumer Affairs. Okay, so this statement guys is incorrect. It seeks to remove commodities like cereals, pulses and these other commodities from the list of essential commodities. Yes, this is absolutely correct, and this has been done, this will be done to promote the attract the private investors in the agricultural sector. So second statement is absolutely correct. So therefore the correct answer will be what? Option B, only 2. Now we have to find the incorrect. So only 1. ऑप्शन ए, ओनली 1 विल बी द करेक्ट आंसर. ओके, सो आई होप गाइज ये तीनों की तीनों स्कीम्स का जो बेसिक फीचर है वो आपको क्लियर है. जो इसकी डिटेल्ड प्रोविजंस होंगे वो जब गवर्नमेंट द्वारा लॉन्च किए जाएंगे देन आई विल ब्रिंग इट टू यू. ओके, एंड नाउ लेट्स मूव ऑन टू द क्वेश्चन नंबर 3, विच इज अबाउट सम स्टेप्स, सम मेजर्स दैट हैव बीन टेकन बाय द गवर्नमेंट फॉर इंप्रूवमेंट इन द डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग. जो डोमेस्टिक डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग है उसको बूस्टअप करने के लिए कुछ स्टेप्स लिए गए हैं, कुछ मेजर्स लिए गए हैं बाय द मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, उसी की बात करेंगे हम. सो लेट अस डिस्कस. सो ये बात न्यूज में क्यों आई? बिकॉज एक क्वेश्चन लोकसभा में था अबाउट व्हाट आर द स्टेप्स दैट हैव बीन टेकन बाय द गवर्नमेंट टू बूस्ट द डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग. मतलब बेसिकली क्वेश्चन ये था कि आपने एक नेगेटिव लिस्ट तो बना दी 101 आइटम्स की, कि अब इन आइटम्स को इम्पोर्ट नहीं किया जाएगा. तो अगर इम्पोर्ट नहीं किया जाएगा तो क्या किया जाएगा? हमारे देश में मैन्युफैक्चर किया जाएगा, तो उस मैन्युफैक्चरिंग के लिए गवर्नमेंट ने क्या क्या स्टेप्स उठाए हैं उसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया था इन द लोकसभा. सो जो रक्षा राज्य मंत्री है, मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर डिफेंस श्रीपद येस्सो नाइक, उन्होंने रिप्लाई दिया. एंड ये बताया गया दैट दीज आर सम स्टेप्स दैट हैव बीन टेकन बाय द मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल बाय इंडियन IDDM, ये एक फीचर था दैट वॉज इंट्रोड्यूस्ड इन द डिफेंस प्रोक्योरमेंट पॉलिसी ऑफ 2016. जो DPP है 2016 का,
उसमें इस फीचर को ऐड किया गया जिसका नाम है बाय इंडियन IDDM, एंड IDDM स्टैंड्स फॉर इंडिजीनियसली डिजाइन डेवलप्ड एंड मैन्युफैक्चर्ड। ओके, IDDM स्टैंड्स फॉर इंडिजीनियसली डिजाइन डेवलप्ड एंड मैन्युफैक्चर्ड, एंड इट वॉज एडेड टू प्रमोट इंडिजीनियस डिजाइन एंड डेवलपमेंट ऑफ डिफेंस इक्विपमेंट। ओके, सो दिस इज वन ऑफ द स्टेप। नेक्स्ट, देयर इज अ मेक प्रोसीजर ऑफ कैपिटल प्रोक्योरमेंट इन द डिफेंस प्रोक्योरमेंट पॉलिसी। अब ये मेक प्रोसीजर क्या होता है कि जिसमें लाइक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है जिसका नाम है मेक इन इंडिया। ओके, सो अंडर दैट मेक इन इंडिया इनिशिएटिव देयर इज वन मेक प्रोसीजर ऑफ कैपिटल प्रोक्योरमेंट इन द डिफेंस प्रोक्योरमेंट पॉलिसी। अब ये जो मेक प्रोसीजर होता है इसमें दो कैटेगरीज होती है, देयर इज वन मेक वन एंड मेक टू। सो ये जो मेक वन कैटेगरी होती है इसमें गवर्नमेंट की फंडिंग होती है 90% की। ओके, सो फंडिंग ऑफ 90% ऑफ द डेवलपमेंट कॉस्ट बाय द गवर्नमेंट टू इंडियन इंडस्ट्री अंडर मेक वन कैटेगरी। और जो मेक टू कैटेगरी होता है दैट इज फॉर द प्राइवेट सेक्टर, ये प्राइवेट सेक्टर के लिए होता है, इसमें पूरी की पूरी फंडिंग जो होती है प्राइवेट सेक्टर की होती है। बट यस, इसमें गवर्नमेंट द्वारा अदर सपोर्ट प्रोवाइड कराए जा सकते हैं, लाइक टेक्निकल सपोर्ट हो गया, लाइक अगर सपोज DRDO से किसी तरीके की मदद चाहिए, इसरो से किसी तरीके की मदद चाहिए, देन प्राइवेट प्लेयर्स कैन टेक दैट टेक्नोलॉजिकल हेल्प। बट इन द मेक वन कैटेगरी 90% ऑफ द डेवलपमेंट कॉस्ट इज प्रोवाइडेड बाय द गवर्नमेंट। ओके, नेक्स्ट, देयर विल बी टू डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर्स दैट विल बी कम अप इन तमिलनाडु एंड उत्तर प्रदेश। दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द मेजर स्टेप दैट हैज बीन टेकन बाय द गवर्नमेंट। इनोवेशंस फॉर डिफेंस एक्सीलेंस, सो ये एक चीज लॉन्च की गई थी जिसका नाम है इनोवेशंस फॉर डिफेंस एक्सीलेंस, इन शॉर्ट IDEX। सो इट वॉज लॉन्च टू फोस्टर इनोवेशन एंड टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट इन डिफेंस एंड एरोस्पेस। ओके, इनोवेशन एंड टेक्नोलॉजी के लिए था, एंड देर वॉज वन पोर्टल दैट वॉज लॉन्च जिसका नाम है सृजन डिफेंस पोर्टल, एंड इट वॉज लॉन्च टू प्रोवाइड डेवलपमेंट सपोर्ट टू MSME स्टार्टअप्स एंड इंडस्ट्रीज इन द डिफेंस सेक्टर। ओके, एंड गाइज रिमेंबर वन थिंग दैट इसमें से कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो कि न्यूली लॉन्च की गई है। ओके, इसमें से कुछ भी नया नहीं है, ये ऑलरेडी लॉन्च हो चुका था, बस ये आपके रिवीजन के तौर पे काम आ रहा है यहाँ पे कि कौन कौन सी ऐसे स्टेप्स हैं जो कि गवर्नमेंट द्वारा लिए गए हैं। और इनफैक्ट ये वाले सभी पॉइंट्स आप यूज कर सकते हो इन ऐसे टाइप ऑफ क्वेश्चन, क्योंकि अभी रिसेंटली नेगेटिव लिस्ट आई है 101 आइटम्स की। सो इट इज अ ग्रेट पॉसिबिलिटी कि एक ऐसे आ जाए इसके ऊपर कि व्हाट आर द स्टेप्स दैट हैव बीन टेकन बाय द गवर्नमेंट टू बूस्ट द डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग इन इंडिया। ओके, सो यू कैन यूज ऑल दीज पॉइंट्स टू राइट दैट ऐसे। ओके, and now let's move on to the question number 3. So what is question number 3? Recently Ministry of Defense has introduced a negative list of 101 items to promote domestic manufacturing. For this the ministry has taken some measures. Which of the following measures is incorrect? Kaun sa measure jo hai isme incorrect hai? I hope guys the question is visible. Okay, so hume batana hai kaun sa measure incorrect hai. By Indian IDDM was introduced to promote indigenous design. Yes, this is absolutely correct. Under make one category of procurement, 75% funding is provided by the government. No, this is incorrect. The funding provided by government is 90% here. कितना है यहाँ पे 90% है, while in the make two category, वो पूरा का पूरा किसके लिए है? Private के लिए. So this statement, guys, is incorrect. Option B will be the correct answer. And now let's move on to the question number 4. So question number 4 is about the agreement that has been signed by the Japan. So let us first discuss this. So recently acquisition and cross servicing agreement, which in short is ACSA, this logistic agreement has been signed between India and Japan. So ye jo agreement hai basically ye hai kya? So it is a logistic agreement jisme hoga ye ki jo India aur Japan ki jo defense services hai wo apne dono ke jo bhi services hai aur jo bhi logistics hai wo unko reciprocally exchange kar sakte hain, theek hai? मतलब जो भी सामान इंडियन डिफेंस का है या जो भी सामान जापानीज फोर्सेस का है उनको एक्सचेंज किया जा सकता है। ओके, सो इन सिंपल वर्ड्स ये बेसिकली एक एक्सचेंज एग्रीमेंट ऑफ द लॉजिस्टिक एंड द सर्विसेज रिलेटेड टू द डिफेंस फोर्सेज ऑफ इंडिया एंड जापान। ओके, सो इट विल अलाउ आर्म्ड फोर्सेज ऑन बोथ साइड्स टू कोऑर्डिनेट क्लोजली इन सर्विसेज एंड सप्लाईज, दोनों ही में सर्विसेज में भी सप्लाईज में। ऑलराइट, एंड दीज आर सम अदर की पॉइंट्स अबाउट दिस। So it will enhance the maritime cooperation between the countries and can upgrade India-Japan naval exercises. Okay, so there are various exercises between India and Japan. I hope आपको पता है. There is one Malabar exercise which is a trilateral exercise between India, US and Japan. There is one Shinyu Maitri exercise, and there is one more Dharma Guardian. Okay, so these are some exercises. Military exercise and naval exercise and air force exercise between India and Japan. Okay,
So this agreement will establish the enabling framework for closer cooperation between the armed forces for reciprocal provision of supplies and services. And what is the meaning of reciprocal provision of supplies and services? इसका मतलब है कि दोनों एक दूसरे के सामान को exchange करके use कर सकेंगे, okay? And it will also enhance the interoperability. Interoperability का मतलब I hope आप सबको पता होगा. Again the same thing, reciprocal provision of services and supplies, and it will further increase the bilateral defense engagement between the two countries. ठीक है? And ये जो agreement है 10 साल तक रहेगा और उसके बाद it will be automatically renewed after 10 years. Unless की कोई पार्टी जो है वो एग्री ना करे, ओके, सो इट विल रिमेन इन द फोर्स फॉर 10 इयर्स एंड विल बी ऑटोमेटिकली एक्सटेंडेड फॉर अ पीरियड ऑफ 10 इयर्स अनलेस वन ऑफ द पार्टीज डिसाइड्स टू एंड इट, ओके, सो दिस इज अबाउट गाइस द एग्रीमेंट, आई होप ये इतना ही है, यस, एंड देर आर सम अदर पैक्स, सिमिलर पैक्स विद अदर नेशन, लाइक विद यूएसए वी हैव लिमोआ स्टैंड फॉर लॉजिस्टिक एक्सचेंज मेमोरेंडम ऑफ एग्रीमेंट, आप सबने सुना होगा ये काफी ज्यादा न्यूज में था, यूएसए के साथ हमारा लिमोआ एग्रीमेंट साइन हुआ था, देयर इज वन सिमिलर पैक्ट विद फ्रांस विद साउथ कोरिया सिंगापुर एंड ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के साथ जो एग्रीमेंट है दैट इज म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट, और साउथ कोरिया और सिंगापुर के साथ रिमेंबर वन थिंग दैट विद साउथ कोरिया एंड सिंगापुर वी हैव लॉजिस्टिक एग्रीमेंट ओनली फॉर द नेवल फोर्सेज, व्हाइल फॉर द अदर थ्री यूएस फ्रांस एंड ऑस्ट्रेलिया वी हैव द लॉजिस्टिक एग्रीमेंट फॉर द एंटायर मिलिट्री फोर्सेज, ओके, मतलब एयरफोर्स आर्मी और नेवी तीनों के लिए, ओके, बट विद साउथ कोरिया एंड सिंगापुर वी हैव द एग्रीमेंट फॉर नेवल फोर्सेज ओनली, एंड नाउ व्हाट इज द क्वेश्चन, सो द क्वेश्चन इज विद व्हिच कंट्री इंडिया हैज साइंड एक्विजिशन एंड क्रॉस सर्विस एग्रीमेंट, सो द नेम ऑफ द कंट्री इज ऑप्शन डी जापान, एंड रिमेंबर द नेम ऑफ द एग्रीमेंट, ये डायरेक्टली ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सी कंट्री के साथ हमने एक्विजिशन एंड क्रॉस सर्विस एग्रीमेंट पूछा था, एंड दिस क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड इन द फेज वन ऑल्सो एंड इट कैन ऑल्सो बी आस्क्ड इन द फेज टू एसआई सेक्शन, ऑलराइट, and now let's come to the last question for today. So last question is with respect to the steps taken by the government for revival of MSMEs, identify the incorrect statement. Okay, so we have to identify the incorrect statement regarding the steps taken by government for the revival of MSMEs. Again guys, this is in news because recently there was a question in Lok Sabha jiska reply kiya hai union minister of MSME ne, that these are some steps that have been taken by the government, so take it as a revision. लेट मी टेल यू कि यहाँ पे अगेन कोई भी नई चीज नहीं है, ये सारी चीज हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, राइट, सो इफ यू रिमेंबर कि आत्मनिर्भर भारत पैकेज निकाला गया था बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इन दैट आत्मनिर्भर पैकेज देयर वर वेरियस स्टेप्स दैट वर टेकन बाय द गवर्नमेंट टू बूस्ट द एमएसएमई सेक्टर, लाइक फॉर एग्जाम्पल ₹20,000 crore सबॉर्डिनेटेड डेट वॉज प्रोवाइडेड टू एमएसएमई, ₹3 lakh crore कोलेक्ट्रल फ्री ऑटोमेटिक लोन्स वर गिवन टू एमएसएमई, ₹50,000 crore का इक्विटी इन्फ्यूजन था थ्रू द MSMEs funds of fund, एक मदर फंड बनाया गया था जिसके थ्रू 50,000 crore rupees रेज किए जाएंगे, न्यू रिवाइज क्राइटेरिया फॉर क्लासिफिकेशन ऑफ MSMEs, आई होप आपको ये नया जो क्राइटेरिया है वो याद है, 1 crore, 5 crore, इट इज वेरी इजी टू रिमेंबर, 10 crore, 50 crore, and 50 crore, 250 crore, एंड वॉट इज दिस, सो दिस इज इन्वेस्टमेंट, वन सेकेंड, this is investment, this is turnover, and this is micro, small, and this is medium. So investment up to 1 crore, it is micro, and turnover up to 5 crore. For small, investment is up to 10 crore, and turnover is up to 50 crores. And for medium, investment is up to 50 crores, and the turnover should be up to 250 crores. Okay. And new registration of MSMEs through hashtag 39, Udyam registration and hashtag 39 for ease of doing business. ताकि इजिली एमएसएमईज को रजिस्टर करा जा सके, एंड देयर विल नॉट बी एनी प्रॉब्लम्स, नो ग्लोबल टेंडर्स फॉर प्रोक्योरमेंट ऑफ अप टू ₹200 crore, 200 करोड़ का अगर कोई टेंडर है उसमें कोई भी ग्लोबल टेंडर, 200 करोड़ का कोई प्रोक्योरमेंट है, सो देयर विल बी नो ग्लोबल टेंडर, एंड ऑल्सो देयर वॉज वन पोर्टल जिसका नाम है चैंपियंस पोर्टल फॉर द ग्रीवेंस रिड्रेसल ऑफ एमएसएमई, सो दीज आर सम स्टेप्स गाइस दैट वाज टेकन बाय द गवर्नमेंट टू रिवाइव द एमएसएमईज, ओके, and now let's move on to the question. Question is with respect to the steps, identify the incorrect statement. Okay, so we have to find the incorrect statement. 20,000 crore is provided as subordinated debt to MSMEs. This is correct. New criteria for MSMEs has been introduced. This is also correct. ₹3 lakh crore automatic collateral free loans to MSMEs. Again correct. Champions portal for grievance redressal of MSMEs. This is also correct. So the correct answer should be guys option E.
रुपीज 1 लाख करोड़ इक्विटी इन्फ्यूजन, नो इट इज रुपीज 50 करोड़, 50,000 करोड़, 50,000 करोड़ का इक्विटी इन्फ्यूजन था थ्रू द फंड्स एंड फंड्स. सो देयरफॉर द करेक्ट आंसर इज व्हाट, ऑप्शन ई. ओके एंड दैट्स इट फॉर द सेशन गाइज, आई होप यू लाइक इट. And for more updates, do subscribe to our channel and press the bell icon. ये session कैसा लगा? Comment करके जरूर बताएं. मिलते हैं कल के session में. Goodbye, take care and God bless.